pratishthita mano mi vachi pratishthitam avirabir maidhi vedasyam avarnistah shrutam me ma prahasihi anena dhitena aho ratran sundadhami ritam vadishyami satyam vadishyami tanmamavatu tan vaktaramavatu avatu mam avatu vaktaram avatu vaktaram Shantihi Sada Shiva Samarambham Shankaracharya Madhyamam Asmadacharya Paryantam Vande Guru Paramparam Shankaram Shankaracharyam Keshavam Vadarayadam Sutra Bhashyakrato Vande Bhagavantau Puna Punaha Bhagavantau Puna Punaha Bhagavantau Puna Punaha Aneka Chitta Vibhranta Moha Jala Samavrata Prasakta Kama Bhogeshu Patanti Narakeshu Chau Atma Sambhavita Stabdha Dhanamanamadanvitaha Yajanti nama yagyai Te dambe na vidipurvakam Ahankaram balam darpam Kamam krodham cha sanshritaha Mamātma paradeheshu Pradishyanto vyasuyakāha Tānaham dushata krūrān Sansāreshu narādhamān Chipāme jasrama shubhān Asurishveva yonishu Asurim yonimapanna Mudha janmani janmani Mam prapyaiva kaunteya Tato yantyadhamam gatim Trividham narakasedam Dvaram nashanam atmanah Kama krodha tatha lobha
tasmadi tatrayam tyaje etai vimukta kaunteya tamos dwarai tribhir narah acharatyatmana shreyah tato yati param gatim yashastra vidimutsrajya vartate kamakaratah nasa siddhim avapnoti na sukham na param gatim tasmat shastram pramadam te karya karya vyavasthito gyatva shastra vidhanoktam karma kartumi harasi karma kartumi harasi iti shri mahabharate shatashahasriyam sanhitayam vaiyasikyam bhishma parvani shrimad bhagavad gitashu upanishatsu brahma vidyayam yoga shastre shri krishna arjuna samvade daiva asura sampad vibhag yogo nama shodasho dhyayah iti shrimat paramahansa parivrajaka acharya Govinda Bhagavat Pujya Pada Shishya Srimad Shankara Bhagavatah Kratau Srimad Bhagavad Gita Bhashye Sampad Vibhag Yoga Nama Shodasho Dhyayah Trividham narakasidam dwaram nashanam atmana kamah krodha avad bana kamah krodha tatha lobha tasmad etat trayam tyajet puri asuri sampatti ko इन तीन आसुरी संपत्ति में गिन लिया गया वो थे काम क्रोध और लोभ भगवान कहते हैं कि ये नरक का द्वार है त्रिविधम नरकस्येदम और व्यक्ति अपने आप को स्वयं को मार लेता है इस द्वार से प्रवेश करके ठीक है ना भगवान कंक्लूड करते हैं तो क्या करे तो बोलते हैं इन तीनों को तस्माद इसको बोलते हैं कंक्लूड करना तस्माद इसलिए अर्जुन एतद त्रयम त्यजेत इन तीनों का क्या कर दो त्याग कर दो तो आसुरी संपत्ति से तुम बच जाओगे सो कल इस पे चर्चा पे मैं कह रहा था यह जो तीनों आसुरी संपत्ति हैं यह जीव इनको लेके आया है मतलब प्रत्येक जीव के पास ये तीनों संपत्तियां हैं काम भी है क्रोध भी है और लोभ भी है प्रत्येक जीव के पास है अब ये कोई टॉफी या फूल तो है नहीं कि व्यक्ति को कह दिया जाए कि इसको छोड़ दो तो वो एक मिनट में क्या कर दे
मतलब ये कोई इच्छा भी नहीं है जिसको छोड़ दी जाए, ये तो व्यक्ति की पर्सनैलिटी बन गई अब, कामी क्रोधी लोभी, मतलब ये तो कहा जाए कि ये व्यक्तित्व का नाम है, ऐसा समझिए। तो इसलिए इनको फूल समझ के, इच्छा समझ के इतनी जल्दी छोड़ा तो जा नहीं सकता। तो इसका जो सबसे डाइल्यूट उपाय ये है कि इसका संचालन ठीक ढंग से किया जाए, हैंड इट प्रॉपरली, इसको अच्छे ढंग से हैंडल किया जाए। अब ये अपने आप में एक बड़ा टास्क है कि इसको कैसे हैंडल किया जाए, नकारा नहीं जा रहा है लेकिन इसको ठीक तरीके से डील किया जाए, डेकोर किया जाए, ये हमारी आपकी जिम्मेदारी है। तो कल मैंने बताया जो काम, जो शास्त्रों में बार बार जिस काम की बात कही गई, वो पहला जो काम कहा गया वो स्त्री पुरुष का काम कहा गया। तो स्त्री पुरुष के काम को डील करने का सबसे अच्छा तरीका है गृहस्थ आश्रम, जहां की उनकी वासना का क्षय भी होता है और वह समाज के लिए भी कोई गंदी चीज नहीं है। इसलिए कहा गया कि जो काम है उसको तो गृहस्थ आश्रम में क्या कर लेना चाहिए, क्षय कर लेना चाहिए, लेकिन काम के साथ उसकी एक सीमा जरूर होनी चाहिए। कामना के साथ ये है कि नॉन एंडिंग प्रोसीजर है, ये खत्म नहीं होती इतनी जल्दी, विषय बदलता है लेकिन खत्म नहीं होती। इसलिए साधक को कहीं एक लाइन खींचनी चाहिए कि अब इसके बाद कामना की बात नहीं मानी जाएगी। क्रोध, क्रोध में व्यक्ति ने अपने पुण्यों का क्षय कर लिया, क्रोध में अपने व्यक्ति ने चित्त की शांति का अपहरण करा दिया, क्रोध ने रजोगुण को बढ़ा दिया, ये इसकी नेगेटिव इफेक्ट है। तो क्रोध ऐसा होवे कि उससे सृजन हो जावे, कुछ निर्माण होवे तो ठीक है, तो क्रोध को सृजन की ओर ले जावे। अच्छा, तीसरा लोभ, लोभ के साथ तो आपको कहा गया कि लोभ कफ की बीमारी आपको बताएगी कि लोभ बढ़ता ही जाता है, तो लोभ की अपनी एक सीमा होनी चाहिए। और कल कहा गया कि जिसमें बुद्धि सुख बुद्धि दिखाती है उसी चीज से व्यक्ति को क्या होता है, लोभ। तो एक तरीके से आप यही कह सकते हैं कि अब बुद्धि की बात मानी नहीं जाएगी, हो गया। तो अब हर साधक का अलग अलग है, उसको इतना कहने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन ये एक बड़ी जिम्मेदारी है प्रत्येक साधक की कि वह इन तीनों से डील करने का तरीका चुने, जैसे डील करना हो करे, लेकिन डील जरूर करे। इनको एकदम एकांत में छोड़ ना दे कि ऐसे ही चलेगा जीवन, ये तो आया है बोले होता ही रहता है, एक बार चित्त में ये हो गया, मतलब मैंने क्रोध किया और मैंने चित्त को ये बोल दिया कि ये तो होता ही रहता है, बस बस बस, अब चित्त को क्या मिल गई, जगह मिल गई। क्योंकि चित्त को क्या कह दिया आपने कि आगे भी क्रोध किया जा सकता है, बस चित्त को इतना ही स्पेस चाहिए। तो वहां पर चित्त को बोला जाए ना ना ना, ये क्रोध बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जो पुराने संत थे वो कहते थे कि अगर ये वृत्तियां कभी
अपने में दिखाई भी दे जाए तो साधक क्या करे, अपने को ही सजा दे, स्वयं को सजा दे और दूसरे को ना बताए, दूसरे को ना बताए, स्वयं को सजा दे। क्या सजा दे? मैं डेली 10 माला करता था या करती थी, तो अब ये वृत्ति आज मन में आई, क्रोध कर दिया, लोभ कर दिया, ऐसा निषिद्ध आचरण कर दिया, तो आज 10 की बजाय 100 माला करूंगा। अब चित्त पे आएगा दबाव, मैंने गलत बात बोल दी, अब मैं 3 दिन तक मौन रहेंगे। सजा देना सीखें स्वयं को, तो फिर वृत्तियों को संकेत मिलेगा कि उनके ऊपर कोई शासन करने वाला। तो एक बस इतना ही ध्यान रखिए, कल भी इस पंक्ति बोला था कि तयोः न वशम आगच्छेत, ये याद रखिए भगवान की पंक्ति। इनके रहने को भगवान ने मना नहीं किया और ये रहते हैं, ये एक सच्चाई है, लेकिन एक काम कर सकते हैं, मैं इनके शासन में चलूं ये जरूरी नहीं है, रहना अलग है और उनके शासन में चलना अलग है। अरे कोई व्यक्ति रहता है साथ में, उसको मना नहीं कर सकते, लेकिन मैं उसके शासन में चलूं ऐसा जरूरी नहीं है, मेरा रास्ता अलग है। और आपसे बताऊं, साधक चुन लेता है रास्ता कि मैं इसके वश में रहना पसंद नहीं करता, अब हटा नहीं सकता, ये भी एक सच्चाई है। तो आखिर करेगा क्या वो? तो अपना रास्ता व्यक्ति खुद चुनना क्या करता है, चालू कर देता है, ये प्रकृति का नियम है। इसलिए क्या आ गया, तयोः न वशम आगच्छेत, मैं इनके वश में नहीं आऊंगा। भगवान ने तो सीधा कहा तस्मात् एतत् त्रयम् त्यजेत। अब कहते हैं आचरति श्रेयः, देखो ऐसा व्यक्ति श्रेय के लिए आचरण करता है। नीचे से पंक्ति खोलिएगा, आचरति आत्मनः श्रेयः, तो श्रेय के लिए व्यक्ति आचरण करता है। लेकिन बोले एक चीज छोड़कर, क्या चीज छोड़कर, एतैः विमुक्तः, जिसको इस रास्ते पर जाना होवे वो एक बात ध्यान कर ले, श्रेय के रास्ते पर ये तीनों को लेकर नहीं जाया जा सकता। क्या पंक्ति कही गई, मैं श्रेय के मार्ग पे भी चलूं, मैं श्रेय के मार्ग पर भी चलूं और मैं इन तीनों को साथ में भी लूं, ये संभव नहीं। तो अच्छा विकल्प क्या बचे फिर, या तो श्रेय का मार्ग छोड़ दें, या तो श्रेय का मार्ग छोड़ दें, या तो इन तीनों को क्या कर दें, त्यजेत। श्रेय का मार्ग मतलब, श्रेय का मार्ग मतलब श्रेय का मतलब हुआ, मैं बहुत संक्षेप में बोल रहा हूं, परिस्थिति में सुख की आशा ना करके तत्व में सुख की आशा करना, यह मार्ग श्रेय है। परिस्थिति में सुख की आशा ना करना कि ये बदल जाएगा, ये व्यक्ति ऐसा हो जाएगा, अमुक ऐसा हो जाएगा, तो ये तो फिर प्रेयार्थी है। परिस्थिति मतलब सिर्फ परिस्थिति को बदलने में विश्वास रखता है। ध्यान रखें इस मार्ग को तो फिर श्रेय मार्ग तो नहीं कहा।
हमें लगता है कि हम लोग तो ज़्यादातर कैसे हैं, प्रेयार्थी ही तो हैं, श्रेयार्थी कहाँ है। जब तत्व में सुख की आशा होए तब समझना चाहिए कि मैं कौन हूँ। उस तत्व को प्राप्त करने की, उस तत्व को जीवन का आधार बनाने की आशा, तब कौन सा मार्ग हो गया? श्रेय। अब उस रास्ते पर भी चलें और इन तीनों को लेके चलें, देखो जी, मतलब आत्मचिंतन के मार्ग पे भी चलें और इन तीनों को लेके चलें, ये तो संभव नहीं है। वेदांत में तो ये संभव नहीं, इसलिए वेदांत तो फल नहीं देता। इतना मनन स्वाध्याय के बाद में भी फल ना आने का कारण यही है कि हमारे साथ चित्त में ये तीनों हो लगे हुए हैं। तो जो हमें साधना से थोड़ा बहुत प्राप्त भी हुआ, वो ये तीनों खा गए। जो रास्ते के चोर हैं ये लोग, तो इन तीनों को छोड़ें। और आखिरी में भगवान, तब अर्जुन ने यहाँ मानो कि प्रश्न किया, भगवान तो मैं क्या करूँ आप ये बता दीजिए। मेरे चित्त में बना भी हुआ है, सच्चाई है ये, मेरे चित्त में ये तीनों बने हुए हैं। मान लो कोई साधक कहता है, और मुझे जाना किस मार्ग पर है? श्रेय मार्ग पे भी जाना है, अब क्या करें? तब यह श्लोक आता है, यह शास्त्रम विधिम उत्सृज्य वर्तते काम कारतः। बहुत सुंदर है, कल मैं इसी से समाप्त कर रहा था कि जीवन जीवन में जो प्रमाण है, अब इस शब्द की मीमांसा करने की आवश्यकता नहीं है। जीवन में जो प्रमाण होना चाहिए, वह प्रमाण कभी व्यक्ति नहीं होना चाहिए। इसको तो आप गांठ बांध लो, मतलब अच्छे से गांठ बांध लीजिए, और जिससे इस भिड़ना हो, शास्त्रार्थ करना हो, कर जाइए। हमारे यहाँ व्यक्ति मूलक नहीं है शासन। बोले हम बड़े हैं, बड़े हैं तो दिमाग खराब भी हो सकता है। आप सत्व रज तम में आ सकते हैं, आप ऐसी बातें बोल सकते हैं जिसका कोई लेना देना व्यक्ति प्रमाण नहीं है। बड़ी सुंदर बात है। तो इसको और व्यवहारिक बात में कल ये कह रहा था, बहुत लगी हुई अपने से बात है, हमारे ऊपर जो शासन होना चाहिए। देखो, एक सच्चाई ये है कि बिना शासक के हम और आप रह नहीं सकते। हमको किसी न किसी का शासन तो चाहिए ही चाहिए। अब कौन है जो कहता है कि मेरे ऊपर किसी का शासन? इतने स्वतंत्र तो है नहीं हम, कोई परमहंस परिव्राजकाचार्य तो है नहीं कि हमको किसी की आवश्यकता नहीं। साधक हैं तो किसी न किसी का शासन तो चाहिए। देखो, स्त्री होवे, पुरुष होवे, महात्मा होवे, साधक होवे, उसको किसी न किसी का शासन तो चाहिए। गुरु का शासन चाहिए, तब वो भटकने से बचता है, उसकी गलत प्रवृत्तियां समझ में आने लगती। तो एक बात पहले स्वीकार कर लेनी चाहिए, मतलब हमको किसी न किसी का शासन तो चाहिए, ठीक है। अब शासन करने वाला कौन होगा? शासन करने वाला यदि हमारा मन है, मैं आपको 100% लिख दे दूं कि बहकने के चांसेस हैं, बहकने के चांसेस हैं। क्योंकि मन की गति कभी किसी की एक जैसी हो ही नहीं सकती। काहे को आपको दूर जाना, प्रातः काल आपकी मन की स्थिति देख लो, अच्छा
और सायंकालीन मन की स्थिति देख लो, कितना अंतर है, कितना अंतर है। हम ही वो व्यक्ति हैं जो प्रातःकाल बड़े सात्विक हैं, और हमारा ही मन ऐसा होगा कि रात्रि में हमारा ही मन कैसा है, हो सब वैल्यूज किनारे चली गई। फिर व्यक्ति की तो बोलते हैं तमा, प्रमाद, आलस्य। कहा जाए नहाओ 8 बजे, क्यों नहाए, शौच से आए हैं इसलिए आपको नहाना पड़ेगा 8 बजे। ठीक है, अगर नहीं तो नहीं कर सकता। देखो किसने मना किया, मन ने। सवेरे क्यों नहीं, प्रातः काल कहा जाए तो मन मान जाए शायद। कहा जाए पाठ करो 2 घंटे, मन नींद नहीं आ रही है। हाँ नींद नहीं आ रही, कोई बड़ी अच्छी कोई बड़ी बात नहीं। ऐसा है कि 9 अध्याय गीता का पाठ कर डालो बैठ के भी, उठो चश्मा लगाओ भाई, लाइट खोलो, किताब लो, थोड़ा पढ़ो, अंडरलाइन करो, प्रवचन सुनो, नहीं आता ये सब राम राम लिख लो। अच्छा भाई नहीं आता राम राम लिखना, तो हर सांस में आती हुई जाती हुई सांस में मुकुंद नाम का उच्चारण करें, मुकुंद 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 मुकुंद। लो जी धीरे से व्यक्ति को क्या आ गई, नींद। ये व्यक्ति ये सब करेगा नहीं, ये ध्यान रख लेना, क्योंकि रात्रि का समय। मन के ऊपर व्यक्ति ये मतलब ये बोलना ही कि मैंने मन पे जीत हासिल कर ली। मुझे वो कथा नहीं याद आ रही, किसी महात्मा की कहीं सुन रहा था कि वाराणसी में एक बड़े अच्छे महात्मा थे, और वहाँ पे तो वैश्या गणिका भी रहती है। वो गणिका बोलती थी आओ महाराज जी जीत हासिल कर ली, वो उससे बात ही नहीं करते थे। डेली बोलते हैं 10 वर्ष तो उनसे बोलती रही महाराज जीत हासिल कर ली, महाराज कुछ जवाब नहीं देते थे। एक दिन उन महाराज की अर्थी उठने लगी, वो गड़का आई, बोले जीत हासिल कर ली महाराज, बोले आवाज आई हाँ जीत हासिल कर लिया। रामकृष्ण परमहंस ने इसको बड़ी बंगाली भाषा में बोला है जितना मुझे याद हो पाया। मरबे नारी उड़बे छाई तबे नारीर गुण गई, मरबे नारी उड़बे छाई तबे नारीर गुण गई। अब नारी यहां एक विषय है, यानी कि नारी शरीर की बात नहीं की जा रही है, कि वह मर जाए तो भी मत बोलना कि जीत हासिल कर लिए, उसके बाद भी काम जागृत हो सकता है। तो मरे हुए, हाँ मरे हुए के साथ भी काम जागृत आज कलयुग में देखने को मिलता है। तो मुझे सिद्धांत समझ में आता है कि रामकृष्ण परमहंस ने ठीक ही बोला था। मरबे नारी, बोले मरने के बाद, जलाने के बाद, जलने के बाद वो जो कण हैं वो धूल में उड़ जाएं। मरबे नारी उड़बे छाई उड़ जाए वो जो कण है उसकी लाश के, बोले तब नारीर गुण गाई, तब जाके उसका गुण गाना, वरना आखिरी दम तक व्यक्ति क्या कर सकता है, फंस। ये मैं सिर्फ इसलिए दिखा रहा हूं, साधक का मन कब क्या कर दे कोई भरोसा नहीं है। बोले आप महाराज ऐसा क्यों बोल रहे हैं, मन पर कभी जीत का दावा मत कीजिए। मैं तो ऐसा सोचता हूं वो करता रहता हूं। जिस दिन आपने सोचा कि इस पे शासन कर लिया, उसी क्षण देखना शाम को आपकी हार हो जाएगी। चलो जी, वो ये भगवान बहुत साधना कराते हैं आपसे। बोले मैं बड़ा विनम्र हूं,
लो आज शाम को ही लो, कोई आएगा भी, अपने मन में ही वृत्ति आएगी क्रोध की। इसलिए मन को ये क्या बोलते हैं, आहट भी मत देना कि मैंने क्या कर लिया है, जीत हासिल कर ली। ना ना ना, मन के अधीन। और अच्छा शब्द जो हमारे स्वामी गुरु जी का है वो ये है, रुचि परायण जीवन से बचिए। बहुत मुश्किल लगता है, और इसको जब आप क्राउड में बोलिए तो उसके कान खड़े हो जाते हैं, आप क्या बोल रहे हैं। सच्चाई यही है, रुचि परायण जीवन नहीं होना चाहिए। बस इसको अच्छे से दिमाग में बैठा लीजिए। रुचि परायण मतलब क्या हुआ, मुझे अच्छा लगता है इसलिए मैं ये करूंगा, ये नहीं चलेगा अध्यात्म में, तो ये नहीं चलेगा। बोले फिर आपको अच्छा लगे, हाँ आपको अच्छा न लगे, ये कोई गारंटी नहीं। सदैव जीवन में इसको बना लीजिए, मन को शासन मत करने दीजिए, मन के शासन को स्वीकार मत कीजिए, वरना बहकने के चांसेस बहुत हैं। अच्छा मन इतना तेज है, आपसे बताऊं, निषिद्ध आचरण करने के बाद भी मन क्या करता है, ऐसे ऐसे प्रत्युत्तर लाके देता है कि व्यक्ति अपने आप से ही क्या होता है, संतुष्ट हो जाता है। ओहो, और वो भी अंदर एंजॉय करता है, क्या बात है, बुद्धि ने क्या जवाब भेजा मेरी, अंदर एंजॉय करता है, ध्यान रखना आप ये, क्योंकि उसको भी नहीं पता होता कि उत्तर कहां से आएगा। बोल रहा है अरे वाह, ऐन समय पर मैंने क्या जवाब दे दिया। ये जवाब किसने दिया, मन ने। और ये व्यक्ति क्या कर रहा है, एंजॉय कर रहा है, किसको बढ़ा दिया आपने, मन को। यह है मनीराम। शासक होना चाहिए और रुचि परायण जीवन नहीं जीना है, किसी के नियंत्रण में ही रहना है, जरूर रहना चाहिए। बहुत बड़ी आपको अब ये समझ में आता है कि निंदक नीरे राखिए, ये जो बोला है, किसी बड़े के शासन में रहने पर बहुत आनंद है, आपसे बताऊं, थोड़ा सा बुरा लगता है, अब वो हम लोगों को खलता है कि किसी बड़े के शासन में रहने में एक बड़ी अच्छी चीज ये है कि आपको छोटी चीजों की परवाह करनी नहीं। देखो भाई, मैं आश्रम में भी रहूं तो मुझे ये परवाह करनी पड़ेगी। क्या परवाह करनी पड़ेगी, कि सफाई हुई कि नहीं हुई, भोजन क्या मिलेगा, सब्जी क्या है, राशन क्या है, कौन छुट्टी पे जा रहा है, कौन नहीं जा रहा है, किसका बिल भरा किसका। मान लीजिए मैं आपके साथ रहूं एक दिन, तो मुझे ये परवाह तो नहीं करनी कि भोजन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, वस्त्र धुलेंगे कि नहीं धुलेंगे, जाना है कि नहीं जाना, सब कुछ पहले से ही क्या है, जो हम लोग यज्ञ में जाते हैं, ये तो है ही है। तो किसी के अधीन रहने पर एक चीज तो हो गई कि ये सब चीजें क्या हो गई, तो अब आप अपना मन लक्ष्य में लगा लो, जो जिस जो काम दिया गया है उस काम में मन लगा ले। तो शासन में तो रहना है, बिना शासन के रह नहीं सकते, हाँ जी ये एक सच्चाई है। लेकिन बस इस सच्चाई के साथ जीजिएगा कि मैं मन के रास्ते पर नहीं चलूंगा। वो स्वामी आए थे महाराज जी, विश्वात्मानंद जी, वो यही एक बात बोल रहे थे ना, मन कहे कि अभी खाना है तो बोले नहीं खाना, अब तो नहीं देंगे, और क्यों नहीं देंगे, मन ने मांगा है इसलिए। मन कहे अभी पीना है, बोले अब नहीं पिएंगे। अच्छा हम लोग क्या कर देते हैं, हमने उसी समय उसको वो दे दिया, तो हुआ क्या पता आपको, मन को एक संदेश मिल गया। क्या संदेश मिला, मैं मांगूंगा तो ये मुझे
बात करो आप, तो व्यक्ति को रात में भूख लगे उठ के कुछ ढूंढ के खाए, ये कब संभव है? लाइट बंद है, रजाई में भी चले गए हैं, मन कहता है भूख लगी है। अच्छा, मन को संदेश मिल जाए कि ये आदमी मेरी बात मानेगा नहीं, क्योंकि रात हो गई है, लाइट बंद हो गई है, मैं कितना भी बोलूँ ये आदमी नहीं देगा मुझे कुछ, तो मन धीरे से अपने आप को क्या करता है, कहीं उसने आपके पूर्व व्यवहार को देख लिया। पूर्व व्यवहार मतलब कि मैंने पहले भी मांगा था, इन्होंने रात में उठकर हमको क्या कर दिया था, दे दिया था, अब तो वो हंगामा कर देगा। अब क्या करेगा पता है आपको? मन बोले हमें नींद नहीं आएगी जब तक कि मैं ये, जब तक कि मैं ये खा, ये सब मन के वहम है। आप एक काम करो, जिस चीज से आपको ऐसा ना, उसको लाखों को दूर रखाओ जाके गेट पे। अब बोलो अच्छा अब नींद आएगी? महाराज दो दिन में नींद आ जाएगी आपको। ये सब किसका खेल है? मनीराम का। बहुत जबरदस्त खेल खेलता है ये, आपको पता। किसी शत्रु की, किसी मित्र की आवश्यकता ही नहीं है आपको, साधक को। किसी शत्रु की और किसी मित्र की आवश्यकता नहीं है। आपके साथ 24 घंटे लगा कौन है? यही हमारा शत्रु है, हाँ, और यही हमारा, ये बना के देख लो। ये भगवान ने छठे अध्याय में बात बोली, सुन रहे हैं तो वो। और शत्रु कब है, मित्र कब है? लोग बोलते हैं मन ही हमारा शत्रु है, मन ही हमारा मित्र है। अच्छा, शत्रु कब और मित्र कब? वहां पे श्लोक क्या आया है, खोलो भैया, छठा अध्याय। शत्रु मित्र की बात है हमें, यही ये कौन सा है, ये है। देखो यहां से देखो, अभी खत्म क्या होगा आज। आत्मैव आत्मनः बंधु, ये स्टेटमेंट है। आत्मैव ही आत्मनः बंधु और आत्मैव रिपु आत्मनः, ये स्टेटमेंट है। अब इसको देखो कैसे भगवान ने डिराइव किया है, कौन शत्रु है, मतलब कब शत्रु है कब मित्र है। क्या बोलते हैं, बंधु, बंधु कब है? बोले आत्मनः मिला है? आत्मनः, आत्मनस्य मिले, जब हम स्वयं को स्वयं से, बोले क्या कर लिया स्वयं को, स्वयं आत्मनः जितः, वाह, जब मैंने अपनी इंद्रियों पर, किसकी इंद्रियों पर, अपनी इंद्रियों पर स्वयं से, स्वयं पर जीत प्राप्त की, बोले तब क्या बन गया ये, जितात्मनः प्रशांतस्य। देखो जित आत्मनः, आत्मनः मतलब यहां आत्मा नहीं है, इंद्रियों के समुदाय को कहा गया, इंद्रिय समुदाय, ठीक है। जब मैंने अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण पा लिया तो वो मन मेरा क्या बनेगा, मित्र। जब मैंने अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण नहीं पाया, देखो ये रात वाला हिस्सा है, मैंने अपनी अच्छा इंद्रियों पर नियंत्रण नहीं पाया, मतलब क्या, इंद्रियों के कहने पर वह आचरण मैंने कर दिया, तो जीत किसकी हो गई, इंद्रिय की।
बस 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 बोले तो ये अब आपको क्या करेगा, आत्मैव शत्रुवत। ये है मन का कितना तगड़ा खेल है, 24 घंटे आपके साथ में है, किसी की आवश्यकता नहीं पड़ेगी आपको बताऊं साधना के लिए। पड़ोसी तो दूर है, अरे व्यक्ति तो सोया हुआ है, वो कितना आपको कष्ट देगा, पड़ोसी कितना कष्ट देगा, और 24 घंटे जो आपके साथ में उसका क्या करोगे आप, उसका क्या करोगे। तो इसलिए ये काफी है। तो जो शासन होना चाहिए, बस इतना याद रखिए, मैं जो जोड़ देना, शासन होना चाहिए ये सच्चाई है। यदि आप साधक हैं तो स्वीकार करना चाहिए, मेरे ऊपर किसी का शासन होना चाहिए। शासक के लक्षण ही है, शासक यह देख के शासन न करे कि सामने वाले को क्या अच्छा लगता है, शासक यह देख के शासन करे कि सामने वाले का हित किस में है। अच्छा लगना और हित होना दोनों अलग अलग चीजें। पानी में डुबोने में हित है तो पानी में डुबोएगा, उसको लगता है कि आपको भूखा रहने में हित है वो आपको भूखा रखेगा, उसको लगता है कि विवाह करने में हित है तो आपका विवाह करेगा, उसको लगता है कि विवाह नहीं करने में हित है तो विवाह। ये होती पूर्ण शरणागति। सब कैसे आपस में सब एक दूसरे से जुड़े हैं। शासक होना चाहिए, किसी का तो शासन होना ही चाहिए, लेकिन भगवान ने यहां मना किया कि मन का शासन रुचि का दुख शासन। रुचि मतलब लाइकिंग एंड डिसलाइकिंग। बहुत सावधानी से देखना मैं क्या कह रहा हूं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि डिसलाइकिंग नहीं होगी, ये मना नहीं कर सकता मैं। अगर मेरी लाइकिंग का एरिया है तो फिर हो ही गया, फिर डिसलाइकिंग का एरिया बन गया। या तो जीवन ऐसा हो कि लाइकिंग और डिसलाइकिंग से ऊपर हो, वो स्तर है नहीं हमारा। तो अब एरिया तो बन गए, कौन सा एरिया बन गया, लाइकिंग डिसलाइकिंग, ठीक है। लेकिन अब मन को एक ही कहा जाए, ये बात तो आपकी मान ली मैंने प्रभु जी, लाइक भी है लेकिन मैं फैसले लाइक और डिसलाइक से नहीं करूंगा, मैं फैसले लाइक और डिसलाइक से नहीं करूंगा, फैसले वह करूंगा हाँ जो हितकारी। देखो एक जज जो जस्टिस बैठता है सीट पे, मानव ही तो है भाई तो वो भी कुछ चीजों को क्या करता होगा, लाइक करता होगा और कुछ चीजों को। अब वो जो डिसलाइकिंग वाला आदमी उसके कटघरे में आ जावे तो क्या वो उसको सजा देगा फिर, तो ये जस्टिस कहलाएगा फिर, तो न्याय तो नहीं कहलाएगा। उस न्याय की कुर्सी पर उसके लिए कोई लाइकिंग नहीं है और कोई, जो हित है वो बात करेगा, जो संविधान सम्मत है वो बात कही जाएगी। तो इतनी आप इस पे अच्छे से सोचिए, दैनिक जीवन में जोर दीजिए व्यवहार पर और मन। ये सब साधनाएं बड़ी अच्छी करनी चाहिए और किसी से बताने की आवश्यकता नहीं। इतना मैं मन के प्रस्ताव को नहीं मानूंगा, और उल्टा बोल दिए, जो जो प्रस्ताव लाओगे वो एकदम नहीं मानूंगा। एक बार इसको बहुत दुख लगेगा कि देखो सब चीजें मेरी क्या कर दी इसने। अब धीरे से मन क्या हो गया, शांत हो गया। अब वो फैसले करूंगा जो कैसे हो, हितकारी होए। बोले हितकारी होवे वो कौन बताएगा, देखो आ गया। तस्मात अर्जुन, इसलिए रुचि का शासन नहीं चाहिए, लेकिन कमजोर आदमी हो शासन तो चाहिए, शासन तो चाहिए। तो चलो मैं बताता हूं,
तस्मान शास्त्रम प्रमाणम ते। वाह, बहुत बड़ी लाइन है। अब तुम्हारे जीवन में शास्त्र प्रमाण की तरह होना चाहिए। उसके सामने ये मत बोलना कि ये अच्छा है ये नहीं अच्छा है, ये नहीं चलेगा। जो है सो है, यू हैव टू एक्सेप्ट। माता पिता गुरु, उनके आगे इच्छा और अनिच्छा तो नहीं चलती। जो आदेश वो फिर तो माता पिता गुरु प्रभु की वाणी बिना ही विचार करी शुभ जानी। यह है ये जीवन चलने का तरीका है। बिना ही विचार, विचार करने की भी आवश्यकता नहीं है। यदि ये तीन लोग आदेश दे दे, कौन लोग? माता हो गए, पिता हो गए, और कोई विचार करने की आवश्यकता, क्योंकि ये कभी अहित तो चाहेंगे ही नहीं, कभी नहीं चाह सकते, स्वप्न में भी नहीं चाहेंगे। अगर लौकिक आचार से वो दूर है तो, और गुरु भी अगर लोभी हो जाए तो फिर तो गलत बात है। तस्मात् शास्त्रम प्रमाणम ते। मेरे जीवन का जो निर्णायक सीट पे, शासक सीट पे जो बैठेगा जी, वो कौन होगा? बोले वो शास्त्र होगा। महाराज जी क्या करेगा शास्त्र? ये तो मुर्दा है, ये तो मुर्दा है, ये क्या करेगा? मुर्दा व्यक्ति क्या शासन करेगा? कल एक सत्संग में मैं सुन रहा था, बड़ी अच्छा दृष्टांत दिया एक महाराज जी ने। कार्षिणी पीठ के जो है ना, बहुत अच्छे संत हैं, उनको संतों का चंद्र चूड़ा मणि मानते हैं सर, संतों का चंद्र मानते हैं उनको। कार्षिणी पीठ बुजुर्ग संत हैं गुरु शरणानंद जी। तो एक शब्द में, एक वाक्य में ये कहा गया कि भागवत को एक पंक्ति दो शब्दों में, महाराज जी आप बताइए। बड़ी सुंदर एक व्याख्या की। जीवन में जो परिवर्तन है वो संबंध ला सकता है। मैं तो पूरा आपको नहीं कर सकता एक्सप्लेन। जीवन में जो परिवर्तन है वो संबंध ला सकते हैं। मैं आपको दृष्टांत भी देता हूं। वह बोलते हैं कि यदि ईश्वर से संबंध की स्थापना हो जावे, भागवत हो गई। इसलिए शब्द एक ही दिया उन्होंने, संबंधानुभूति। प्रिसाइज वर्ड में काफी कुछ कह दिया। तो अब उन्होंने क्या, बहुत अच्छा पंजाबी शरीर है ऐसा लगता था मुझे, क्योंकि तो पंजाब में एक बहुत अच्छा शायर या फिलोसोफर हुआ शासक, उसने बोला कि मुझे भगवान की भक्ति करनी है। तो वो कब, आप बताना क्या नाम था उसका, मैं भूल रहा हूँ। तो वो किसान था, जो उसका गुरु और वो फकीर था, वो किसान था। तो किसान क्या कर रहा था पता है? वो शासक कह रहा था बताओ मुझे क्या करना चाहिए भगवान की प्राप्ति के लिए। अरे बोले चुप बैठ। तो वो क्या कर रहा था, जो धान या कुछ कर रहा था, इधर से लेके क्या कर रहा था, उधर रोप रहा था। रोपता इधर लिया इधर रोपा, इधर लिया इधर रोपा, इधर लिया इधर रोपा। बुल्ले शाह, तो उसको बुलिया बोल लेते हो। तो बोले यही तो भक्ति है। अरे बोले क्या भक्ति बता रहे हो? बोले जगत से मन को हटाकर इत्थे छोड़ना, इत्थे लगा देना। देखो क्या बोला, ये जगह छोड़ दो और छोड़कर इस जगह पे मन को क्या कर दो, लगा दो, यही तो भक्ति है। बोले बोले नहीं समझ में आया। बोले जगत से मन को हटाकर ईश्वर में लगा दो, लगाने के लिए पहले छोड़ना जरूर पड़ेगा। कहां से छोड़ना पड़ेगा? जगत से छोड़ना पड़ेगा।
इधर लगाना पड़ेगा, लगा दो अपने आप हरा हो जाएगा। पानी देने का काम, धूप देने का काम प्रभु का है, योगक्षेमं वहामि अहम्। तुम लगाओ तो पहले, छोटी सी बात थी। देखो आप, उन्होंने बड़ा इसको डिराइव बहुत सुंदर किया। देखो ये प्रेम और संबंध ऐसा है कि व्यक्ति के जीवन को बदल देता है। अभी मुझे भी नहीं सुनने, इतनी जल्दी कैसे बदल लेगा संबंध। उन्होंने बोला, उनका जो दृष्टांत था वो ये था कि मित्तल की लड़की बंसल के घर ब्याह दी, मित्तल की लड़की बंसल के घर ब्याह दी और चार दिन बाद बोले अब उनके पास आई होगी, बुजुर्ग हैं आप ध्यान रखना बहुत, तो वो उनकी शिष्या रही होगी जो परिचित रही होगी। तो उन्होंने बोला कि कैसा चल रहा है जीवन, अभी दो ही दिन हुए थे शादी को। बोले बहुत अच्छा चल रहा है। बोले महाराज जी उसके हमको तो जीवन ही बदल गया। बोले अब मैं बैठी यहाँ पे हूँ लेकिन मुझे ये याद आता है कि उनको चाय लेने का समय हो रहा होगा, कपड़े देने का समय है, ये सामान वहाँ रखा है, वो जूते वहाँ रखे हैं। बोले मेरा मन कुरेद जाता है, मेरा आने का मन ही नहीं करता कहीं। बोले फिर मेरा मन वही करता है कि वो जो हैं हमारे पति, उनको ये सामान की क्या पड़ रही होगी आवश्यकता। बोलते हैं महाराज मैंने तो अपनी पगड़ी उठा के उसके सिर पर उसके पैर पर रख दी। दो दिन में व्यक्ति के कर्तव्य इतनी जल्दी क्या हो गए, क्या जगह बना ली। ये लड़कियों के साथ तो यही होता है ना, मतलब 20-25 साल तक कोई एक जगह रहता है और जगह छोड़कर जाता है और एक ही झटके में आप देखो उसके लिए उसके मन में क्या जागृत हो गया, प्रेम। और प्रेम जागृत कैसा हुआ कि वो भूल गई, उन्होंने ध्यान रखना मैच किया, इसको छोड़ो क्योंकि उसका घर तो छूट नहीं था। और अब इधर मन को क्या कर दिया, मन भी कैसा रमाया कि जहां जाती है वहां अपने पति की याद को लेकर बैठी हुई है। ये संभव है? बोले आपके हाँ समाज में भी क्या हो रहा है लड़कियों के साथ, यही तो होता है। उन्होंने तो और भी दे, बोले पुरुष क्या समझेगा इस बात को, उसको तो सेवा माँ की मिल रही थी फिर पत्नी की मिलने लगी, उसको क्या समझ में आएगा। बट जिसके मन में ये परिवर्तन आया कि इतने कर्तव्य वहां थे, वो कर्तव्य छोड़कर एक जगह छोड़ दिया, दूसरी जगह लगा दिया, और लगा क्या दिया, दो दिन हुआ नहीं है वो चाय और जूता और कपड़ा और सब पूरा ध्यान रख रही है। इतनी जल्दी परिवर्तन आ सकता है, हो सकता है, संभव है, बशर्त एक है, यहां से हटाकर वहां पर लगा दे। ये बोले भागवत धर्म है, बड़ी सुंदर बात हुई। इससे अच्छी और क्या व्याख्या हो सकती भागवत धर्म की। बोले भागवत भी यही करती है, यहां से चित्त को हटाती है और ईश्वर में चित्त को, वो किसान यही कर रहा था, यहां से हटाकर हाँ वहां पे लगा दे रहा। इतनी तो बात है बोले भाई, सुंदर बात। हो सकता हम लोग हमने ये बात सुनी हो कहीं, मुझे ऐसा लगता है, लेकिन कब कौन सी बात हिट हो जाए ना उसका कोई ठिकाना नहीं रहता मन का, कब क्या उस पर सोच डाले व्यक्ति। खैर तस्मात शास्त्रम प्रमाणम थे, किस बात में प्रमाण है भाई शास्त्र, तो मुर्दा है। मुर्दा नहीं, बोले मुर्दा नहीं। उद्धव जी इसी बात के लिए रो रहे थे, भागवत उद्धव जी रो रहे थे कृष्ण के सामने कि अब क्या होएगा, आप चले जाओगे इस लोक से, अब कौन मेरी देखभाल करेगा, मैं किसके पास जाऊंगा, अब मेरा होगा क्या। भाई भाई जिसका कोई स्वामी होवे, इष्ट होवे, हो धरा भूमि से चला जाए तो आदमी क्या सोचेगा, और उद्धव जैसा व्यक्ति
उद्धव ने यही प्रश्न किया था भगवान से, भगवान ने यही कहा कि मैं जा नहीं रहा हूं, मैं शब्द मूर्ति बनकर। देखो कैसी मूर्ति, शब्द। और स्वामी जी उसको काष्ठ मूर्ति, मूर्ति है क्या, काष्ठ व्यतिरिक्त तो कुछ है क्या, पाषाण मूर्ति, मूर्ति क्या है, पाषाण के व्यतिरिक्त तो कुछ है ही नहीं। भगवान बोलते हैं भागवत कुछ नहीं है, मैंने ही शब्दों का आकार लेकर उसी में बैठा हूं। किस में, भागवत में। ये है भागवत में बैठा हूं मतलब शास्त्र में बैठ गया, मैं यहां ये कहना चाह रहा था। इसलिए शास्त्र को मुर्दा मानना, अभी तुम्हें कहता ही रहता हूं, हम हिंदुओं की बहुत बड़ी कमी है। गीता कहीं पढ़ी, रामचरितमानस कहीं पढ़ा, कुछ तो भी गंदा संदा। शास्त्र को जीवित माना जाए, जीवित, कम से कम स्पर्श करे, धूप दिखाए, दीप दिखाए, बत्ती दिखाए, तो वो आपको देगा। क्या देगा, बड़ी चीज देने जा रहा है। देखो जरा क्या देने जा रहा है, तस्मा शास्त्रम प्रमाणम ते कार्य अकार्य। बताओ हो गया निपटारा, मैं क्या करूं हाँ और मैं क्या न करूं, यही तो, यही जीवन में प्रश्न है। कहां जाऊं कहां न जाऊं, 24 घंटे यही उलझन होती, किससे बात करूं और किससे बात न करूं, क्या बोलूं क्या न बोलूं, क्या करूं क्या न, सब प्रश्नों का उत्तर है कार्य। कार्य ही नहीं, अकार्य। वाह, सोचो कितना बड़ा उद्धार है हमारे लिए। जीवों की कितनी मतियां हैं, मुंडे मुंडे मतिर भिन्न, और सब जीवों के प्रश्नों का उत्तर भगवान ने क्या कर रखा है, दे रखा है। बस खोजने की ललक चाहिए। देखो आप, इसलिए अर्जुन वासना का शासन नहीं होना चाहिए, रुचि का शासन नहीं होना चाहिए, इच्छा का शासन नहीं होना चाहिए, मन का शासन नहीं होना चाहिए। किसका शासन है, शास्त्र का शासन। लो अब बोले बड़ी तकलीफ है, कह तो दिया आपने, हमको तो शास्त्र पता ही नहीं। आप लो से साधक ही कह सकता है, भाई शास्त्र तो हमको पता ही नहीं है, तो हम मैं क्या करूं अब। तो भगवान बोलते हैं काम करो ज्ञात्वा, नहीं पता है तो पता करो। इसमें रोने और दुखी होने की क्या बात है। ज्ञात्वा शब्द देखो कितने अच्छे हैं, ज्ञात्वा शास्त्र विधान उक्तम, शास्त्रों के विधान को जाके जानो। किसने मना किया है, कौन कह सकता है कि शास्त्र मत पढ़ो। ये व्यवस्था तो आज नहीं है कि आप ब्राह्मण क्षत्रिय की शास्त्र हाथ में नहीं ले सकते। अरे शास्त्र पढ़ो, हमारे स्वामी जी बोलते शास्त्र नहीं तो शास्त्री के पास जाओ। शास्त्री इसीलिए बना था शब्द, जो शास्त्र को जानता है वह शास्त्री है। शास्त्री के पास जाओ, शास्त्र के पास जाओ, नहीं है तो स्वयं पढ़ो। ज्ञात्वा शास्त्रम विधान उक्तम, शास्त्रों के विधान को क्या करो, जानो। और बहुत ही सुंदर वाक्य है, इह, वाह शब्द देखना, इह, इह मतलब यहीं। क्यों यहीं, क्यों यहीं पर जोर दे रहे हैं, क्योंकि कर्म करने का अधिकार यहीं है, शास्त्र पढ़ने का अधिकार मनुष्य को ही है। इसलिए कर्मम कर्तुम इह, इह बहुत ध्यान से देखना, इह शब्द छोड़ मत देना ऐसा पढ़ते समय,
ये यहीं पे शास्त्रों के, अब ये मत बोलना कहीं और पढ़ें, यहीं बैठो, यहीं पढ़ो, यहीं जानो, और जानने के बाद क्या करो, आचरण करो। और अगर नहीं जाना तो, मान लो कोई बोले नहीं जाना तो, नहीं जाना तो फिर से ऊपर आ जाओ, न स सिद्धि मवाप्नोति। कोई कार्य उसका सिद्ध नहीं हो सकता। हमको लगता है देखो आप अध्यात्म में भी हम लोग कमजोर हैं, इंजीनियरिंग में भी व्यक्ति नक्शा बनाता है तो क्या पढ़ता है, बिना शास्त्र के पढ़ता है, उसका अपना भी क्या है, एक शास्त्र है या नहीं है। वो डॉक्टरी भी करता है तो भी क्या करता है, शास्त्र पढ़ता है, मतलब कर्म करने के पहले ही वो क्या पढ़ता है, शास्त्र के विधान को जानता है। हम लोग ऐसे मूर्ख हैं कि जीवन के लिए जो शास्त्र है उसको नहीं पढ़ते। छोटी छोटी चीज के लिए तो ठीक है, जीवन के लिए जो शास्त्र चाहिए, जीवन शास्त्र भगवद गीता, उसको नहीं पढ़ते। न स सिद्धि, और भगवान क्या बोलते देखो बोला न सुखम, न सुखम, इनको किसी सुख की प्राप्ति नहीं होती। देखो जी, कोई सुख यहां जीवन में सुख नहीं मिलता। देखो जी बोलते ना, इनको किसी प्रसाद की प्राप्ति नहीं होती। देखो जी, प्रसाद मतलब प्रसादे सर्व दुखानां हानिरस्योपजायते, श्लोक है ना, चित्त में प्रसाद की स्थिति तभी बनती है जब जीवन धर्माचरण से भरा हो। सावधानी से इन वाक्यों को सुनना। प्रसाद जीवन में जो सुख और शांति जो चित्त में चाहिए, उसके लिए पहला और आरंभिक बिंदु है, आपसे बता रहा हूं। यदि जीवन धर्माचरण से पूर्ण नहीं है, धर्माचरण से पूर्ण नहीं मतलब, हाँ धर्म सबसे अच्छा ले, कर्तव्य, यदि कर्तव्य का पालन नहीं है तो मैं आपसे बताऊं कभी सुख और शांति नहीं आ सकती। आप लिख लो इसको कहीं, बहुत जरूरी है कि आप अपने कर्तव्यों का क्या कीजिए, पालन कीजिए। मान लें आपको छोड़ के मैं अपने ही दृष्टांत हूं, सब सुख सुविधाएं हों, माइक भी है, रिकॉर्डिंग भी है, स्पीकर भी है, भगवान की कृपा से लोग भी हैं, सब व्यवस्था तो है सत्संग की, कौन सी व्यवस्था नहीं भाई, पानी भी है, वॉशरूम भी है, सब क्या नहीं है। इसके बाद भी सत्संग ना करें, ना करें सत्संग, तो अब क्या होगा, ये प्रसाद की उत्पत्ति होगी क्या? व्यक्ति को मन में कचोटेगा, क्या कचोटेगा, सब कुछ होने के बाद में भी मैं सत्संग, ये आपके, ये मेरे साथ भी, ये आपके साथ में भी है, जीवन परिपूर्ण होने के बाद में भी धन काम सब तो हो गया, अब क्या चाहिए भाई, इसके बावजूद यदि इस मार्ग पर कोई न चले तो आप क्या कहोगे, और मैं बड़ी बड़ी बातें करूं कहां से सुख और शांति आएगी, क्योंकि उसका जो आरंभिक बिंदु है वो कर्तव्य है। अब कर्तव्य तो आपसे बताया ना, हर क्षण बदलता है ना, एक पेट भूखा था तो कर्तव्य दूसरा था, पेट भर गया तो कर्तव्य दूसरा हो गया, पहले लेने का कर्तव्य था, हाँ, अब देने का कर्तव्य, सेम व्यक्ति का, नहीं था तो लिया, आपके पास आ गया तो दीजिए, एक व्यक्ति के दो कर्तव्य हो गए। यदि मतलब
क्रॉस चेक करना हो कभी आपको कि मैं जीवन में जो चीज चाहिए, प्रसन्नता, सुख, शांति, मुझको एहसास क्यों नहीं है उसका, तो पहला एक काम कीजिएगा, मैं अपने कर्तव्य का पालन कर रहा हूं या नहीं। बस बस फिर प्रश्न आएगा, मेरा कर्तव्य क्या है? सोचिए सब, मेरा क्या कर्तव्य है? मैं ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र क्या हूँ? कर्तव्य का आधार ये बनता है। मैं ब्रह्मचर्य हूँ, गृहस्थ हूँ, वानप्रस्थ हूँ, सन्यासी हूँ, मेरा कर्तव्य क्या बनता है? बहुत सारी विधियाँ हैं। अब मेरे पुत्र पुत्री का ये हो गया, ये हो चुका, विवाह हो चुका, धन से, अब मेरा क्या कर्तव्य बनता है? धीरे धीरे लैंड कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा, एक बिंदु डॉट लग जाएगा जो आप काम नहीं कर रहे हैं, समझ जाओ वो है अशांति का क्षेत्र। न स सिद्धिम अवापनोति न सुखम। अच्छा छोड़ो, मरने के बाद में भी, आप लोची क्या भगवान की घोषणा देखो, आप यही नहीं पराम, ओहो वहां पे भी इसको सुख नहीं मिलेगा। ओहो सीधी सी बात है, जब यहां ये सुखी नहीं हुआ तो वहां सुखी कहां से होगा? सोच के देखो आप, वो तो भोग योनि है और भोग योनि का आधार कर्म है। जब तुम यहीं पे दुखी थे अभी, तो वहां क्या कर लोगे तुम? बोलते हैं ऐसे, तो यह शास्त्रम किसके लिए बोल रहे हैं? जो शास्त्र की विधि को उत्सृज्य, उत्सृज्य मतलब तोड़ दिया, छिन्न कर दिया, भिन्न कर दिया, कैसे जीवन जीता है? बोले काम कारतः। कैसे जीवन जीता है? रुचि परायण, कामना परायण, मन परायण। बोले उस जीवन, उस व्यक्ति को तो यहां पे भी नहीं मिलता, आगे भी नहीं मिलता, इसलिए अर्जुन बस एक काम करो, शास्त्रम प्रमाणम। नहीं आता शास्त्र, नीचे वाली लाइन ले, ज्ञात्वा क्या जानू? शास्त्रम विधानम, शास्त्र के विधान को क्या करो? जानो। और जानो ही नहीं, कर्मम कर तुम, जानो ही नहीं, जानने के बाद करो, कहां करो? अभी करो, यहीं करो, कर तुम यह असी। ठीक है, कल आगे भी स्टार्ट कर लेंगे 17वां, और इसको कंक्लूड कर देंगे। 17वां अध्याय का नाम क्या है? श्रद्धात्रय, क्या नाम है? अच्छा इसमें कितने श्लोक हैं? ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम।